सड़क किनारे उगता ये जंगली पौधा खांसी और अस्थमा का छुपा इलाज है। तो यार मैं फाइनली आ चुका हूँ भटकटैया के पास। है भटकटैया का पौधा, देख लो, पहचान लो। हमारे गांव में होता है भैया ये तो। अब किसी प्रदेश में होता है या नहीं होता ये तो मैं नहीं जानता। बहुत अच्छे से देख लो, बैगनी फूल हैं, कांटेदार पत्ते हैं और कांटेदार इसके तने भी हैं। ये आप बड़े गौर से देख लो, मैं बहुत नज़दीक से इस चीज़ को आपको बता दे रहा हूँ, उसको पहचान लो। अंगूर के बराबर इसके फल होते हैं जब ये पौधा। तो दोस्तों, भटकटई कंठकारी का उपयोग कैसे करें, ये है। घर ले आया हूँ इसको मैंने जंगल से बताने के लिए आपको। तो इसका वैज्ञानिक नाम सोलानुम, XANTH एक्साथोकार्पुम नाम है। बड़ा उल्टा पुल्टा नाम है यार। इसको कंठकारी कहते हैं और हमारे यहाँ भटकटई कहते हैं इसको। तो इसका उपयोग हम फट से बता दे रहा हूँ। पहले सावधानियां। किसी भी घरेलू नुस्खे को शुरू करने से पहले आयुर्वेदिक वैद्य डॉक्टर से सलाह लें, खासकर यदि अस्थमा जैसे गंभीर बीमारी यदि आपको है तो। या गर्भावस्था में भी नहीं लेना है और बच्चे को भी नहीं देना है, ठीक है। ये क्या करता है, खांसी और अस्थमा में लाभकारी है। कैसे उपयोग करें, 1 चम्मच सूखी भटकटैया का चूर्ण, इसको सुखा के कूट के और बना लें, और भटकटैया का चूर्ण बना लें और 1 कप पानी में उबाल लें 5-7 मिनट, ज़्यादा नहीं। और आधा रह जाए तो छान लें। दिन में 1 या 2 बार गुनगुना पानी से उसको पिएं। बड़े देव कृपा से यार आपका अस्थमा ठीक हो जाएगा। कफ निकालने में सहायक काढ़ा विधि है इसकी। इसकी क्या है, भटकटैया का फल या जड़ सूखी 5 ग्राम लेना है, पानी 2 कप, उबाल के रखें। उबालें तो जब इतना रह जाए पानी 1 कप और उसको खाली पेट पी लें। तो ये हो गया भैया कफ निकालने का। तीसरा है, गले की खराश में भी उपयोग करता है। गरारा करो चाय विधि से, पत्तियों को हल्का काढ़ा बनाएं, कुनकुना कर लें और उससे गरारा कर लें। या फिर शहद में इसकी पत्तियों का चूर्ण मिलाकर आधा चम्मच छांट लें तो गले की सूजन और खराश कम करने में सहायक होता है। और भैया ये बुखार और सूजन में उपयोग, जड़ का काढ़ा 5 ग्राम जड़, 2 ग्राम 2 कप पानी में 5 ग्राम जड़ को डाल के उबाल लें और दिन में सिर्फ 1 बार लें, है ना। हल्के बुखार और सूजन में पारंपरिक रूप से इसका उपयोग किया जाता है। भैया आयुर्वेद में 10 मूल काढ़ा जो बनते हैं उसका हिस्सा है ये भटकटैया कंठकारी आयुर्वेदिक मिश्रण। 10 मूला का भाग है ये। इसे आमतौर पर रेडीमेड 10 मूल क्वाथ काढ़ा के रूप में लिया जाता है। बाजार में भी उपलब्ध है। आयुर्वेदिक 10 मूल सिरप काढ़ा वैद्य की सलाह से ले लें। ज़रूरी सावधानी बहुत ज़रूरी है भैया, अधिक मात्रा में लेने से उल्टी या पेट खराब हो सकता है। इसको 5 से 7 दिन ही अधिकतर लेने का है और गंभीर अवस्था में केवल घरेलू नुस्खे पर निर्भर ना रहें, आप जो है डॉक्टर को दिखा लें। धन्यवाद यार। ऐसी गुणवाना की जड़ी बूटियों के बारे में सियाने लोगों से पूछ पूछ के मैं आपको बताते रहूँगा और समाज को इन पौधों से, जड़ी बूटियों से अवगत कराते रहूँगा।